पिछली कार स्लाइडिंग वाली वीडियो में बोला था कि लास्ट में एक सरप्राइज भी होएगा, वो ये रहा। ऑटोमेटिक ऐसे ही चलती है, की के साथ चलती है। देखो इसके अंदर म्यूजिक वगैरह सब कुछ है। मैं आपको ऑन म्यूजिक ऑन करके दिखा, क्या क्या फीचर्स है दिखा। गाइस ये देखो इसके की भी है, ये इसको ये टोटली मतलब, हाँ ये देखो आवाज देखो। वाला बटन है, पीछे वाला बटन है। और ये देखो गाइस किसे ऑन ऑफ होती है दिल की? ऑन ऑन ये ऐसे, और ये इसे बटन से क्या होता है? ये बटन तो कृषो, ये देखो गाइस, ये देखो इसकी की भी है। और इसमें ये देखो पता नहीं ये देखो, बताने दो, मैं इसकी बात दिखाऊंगा। मैं इसकी बात क्या कर रहा है? ये देखो लाइट भी कहाँ पे है? खत्म हो गया सॉन्ग खत्म हो गया। नेक्स्ट चलो बैठो, एक राउंड लेके दिखाते हैं इसका। टर्न कर ले, टर्न कर ले, टर्न कर ले। कोई बात नहीं, आप कंट्रोल उदय। आराम से क्रियांश। धीरे तो फोन पे मत जा, धीरे धीरे चलो, धीरे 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 चलो, धीरे धीरे हाँ चलो, वेरी गुड हाँ हैंडल सीधे। बस क्रियांश। तो आपको कैसा लगा ये हमारा पूरा सरप्राइज? अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताना। तो मिलती है मैं उसके लिए, बाय। हाँ बोलो।